हमने कर दिया, वही मौत को हरा दिया। ये तो बाएं हाथ का खेल था। हमने उसे हरा दिया। तुम तीनों ने कमाल कर दिया। तलवार, लगता है कुछ बड़ा सा ड्रॉप हुआ है। कितना कूल लग रहा है। ओह, ये तो काफी भारी है। मैजिक सोर्ड, अगर लोगों को पता चला तो हल्ला मच जाएगा। अभी के लिए तो इसे रख लेता हूँ। अब जबकि हमने डंजन बॉस को हरा दिया है, मुझे बहुत भूख लगने लगी है। क्या? मैं समझता हूँ, लेकिन क्यों ना पहले घर चलें? बेहेमोथ हार गया है तो अब कोई खतरा नहीं है, इसीलिए पहले हमें खा लेना चाहिए। हाँ, मुझे भी बहुत भूख लगी है। सुई को भी। ठीक है, तो खाते हैं। तुमने तो काफी तैयारी की है। डंजन पर जीत का जश्न तो बनता ही है ना। सबका मनपसंद खाना बनेगा, फ्राइड फूड पार्टी। पहले है रॉक बर्ड फ्राइड चिकन, यांग योम, हनी मस्टर्ड और टार्टार सॉस के साथ। ये रेड सॉस जितनी स्पाइसी दिखती है उतनी है नहीं, लेकिन इसने बीट के फ्लेवर को बढ़ा दिया है। ये येलो सॉस कितनी टेस्टी और स्पाइसी है। चूहे को व्हाइट सॉस पसंद आया। अगली डिश ऐसी डीप फ्राइड चीजें हैं जो दुनिया भर में सबको पसंद है। मुझे फेल की प्लेट में भी थोड़े डालने चाहिए। हाँ, मुझे सिर्फ मीट चाहिए और कुछ भी नहीं। हाँ, लेकिन अलग टेक्सचर की चीजें खाना भी काफी मजेदार है। ये हरी चीज बहुत ही टेस्टी और मजेदार है। सुई को मीट भी पसंद है और वेजीज भी। सुई, तुम कितने अच्छे बच्चे हो, लेकिन इस बार सिर्फ इतना ही नहीं है। अरे वाह! थोड़े हॉट केक मिक्स में दूध और नमक डाल दो और फिर बचे हुए सॉसेजेस पर इसे कोट करो। तेल को 160 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करके फिर सॉसेजेस को फ्राई करो। लीजिए, पेश है अमेरिकन कॉर्न डॉग्स। ये तला हुआ बैटर और उसके अंदर का मीट जबरदस्त जोड़ी है। इसके ऊपर डाली ये येलो और रेड सॉस भी टेस्टी है। ये बहुत नरम और यम्मी है। आज का दिन बहुत ही खास है, पर अब कुछ वक्त तक तुम्हें ऐसा खाना नहीं खिला पाऊंगा। अब ये तो सुन भी नहीं रहे। चलो, कोई बात नहीं। Cheers! इस बार हम 12th फ्लोर तक पहुंच ही गए। हमने काफी अच्छी उतराई कर ली है। सबसे अच्छा ये हुआ कि हम मुकोदा और उसके फेमिलियर से दोबारा मिल पाए। वो तो सी रैंक हो चुका है। जब हम उससे मिले तब वो एडवेंचरर के तौर पर रजिस्टर भी नहीं हुआ था। उसके पास और ज्यादा फेमिलियर्स हैं। अगर वो खाना खा ले तो कोई भी उसका फेमिलियर बनना चाहेगा। मुकोदा का खाना उतना ही टेस्टी है जितना पहले था। मैं सोच रही हूँ कैसा होगा अगर हम उसकी पार्टी ज्वाइन कर पाए। फिर हमें हमेशा उसके हाथ का खाना मिलेगा। नहीं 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 नहीं। नहीं, सबने अच्छा काम किया। लो, खाना तैयार है। थोड़ा सूप भी ले लो। तुम्हारे कंधों पर मसाज कर दूं? क्या तुम्हें और चाहिए? नहीं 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 नहीं